फंसा है क्या? फंस गया होगा। लकड़ी में। वो घास में फंस गया होगा सर। मछली तो है। मछली है यहाँ, हिल रहा है। निकालने से थोड़ा स्पीड तान दीजिए सर ऊपर, फिर वो नीचे घुस जाएगा। लूज होने से सर ऊपर खींच दीजिए ऊपर। हाँ बड़ा है ये था। बड़ा है ना। मालूम चल गया ना, आगे ना। हाँ हाँ, ये देख के जरा हुआ। एक खींच रहा है। इससे पहले